यह है पूरे $1 की कार। है सच में। आइए सुनते हैं इसके ऑनर का क्या कहना है। दरअसल मुझे पता होता कि तुम मुझे $1 ही देने वाले हो तो मैं इसे भंगार में दे देता तो कम से कम 1 दर्जन केले और 1-2 खरबूजे मिल जाते। ले चलो इस खटारे को। हमने इसमें $20,000 का खर्चा किया ताकि हम इसे चलने और उड़ने लायक बना सके। तो अभी हम उड़ने वाले हैं। तो कैसे हैं आप लोग? पैसा बर्बाद।